भैया मयूर विहार चलोगे? नहीं, कहीं नहीं जाएगी ऑटो। तो ये ऑटो क्या अपनी बुआ की बारात में लेके जाओगे? क्या बोली? क्या बोली है? चलो ना मैम। मुझे नहीं जाना। मैं छोड़ दूंगा। कितने रुपए लोगे? तो 100 रुपए। 50 दूंगी। 50 ही तो लगते हैं मैम। ठीक है। मैं तो मजाक कर रहा था। हाँ रितु, 8 बजे मिल रही है। ठीक है, मैं 7 बजे घर से निकल जाऊंगी। 7 तो बज गए। चलो मैम, छोड़ देता हूँ, ऑटो खड़ी है। तुम मेरा पीछा कर रहे हो? नहीं, पीछा नहीं कर रहा। यहाँ से निकला तो मैंने सोचा आपको भी लेता हुआ चल लेता हूँ। यहीं पे रोक दो। सुनिए ना, मुझे शॉप तक जाना है और मेरा पेटीएम नहीं चल रहा है। आप मुझे 4000 रुपए देंगे? 4000 बस। ये सब भी ले लो आप। थैंक यू। मैं वेट कर रहा हूँ। कितने ले गई? 6000। बड़ी प्यारी लड़की है, वापस आती होगी। हाँ, यहाँ आधे से ज्यादा ऑटो वालों को यही लगता था, सबका काट के गई है। इसका काम ही यही है। हैं?